देख पा रहे हो बंदर गाड़ी में से उसने बोतल निकाली है और पानी पीने की कोशिश कर रहे थे। चलो तो हमारा यहाँ पे ये रिटर्न जर्नी शुरू हो गया है। 7:41 हुए हैं। आने में तो हमको 1.5 घंटा लग गया और जाने में कम लगेगा शायद, क्योंकि ऊपर चढ़ने में ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा था और थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हुआ है क्योंकि हम जो बादल देखना चाहते थे उस तरह से हमें दिखाई नहीं दिया। ठीक है, तो मेक श्योर आप जब भी यहाँ पे आए तो 6 बजे से पहले आए ताकि आपको सूर्योदय से पहले बादलों का नज़ारा देखने को मिले। नाश्ता वास्ता कर लिया है और निकल रहे हैं लोग, अभी भी आ रहे हैं।